सो गाइस, तो ये जो अफ्रीकी हंटर बैठा हुआ है, ठीक है, एडजब ए ट्राइब का, ये बता रहा है कि हम अपने ब्रेकफास्ट के लिए किस तरह से जो बंदर है ना उनको पकड़ते हैं, ठीक है। क्योंकि ये लोग ज़्यादातर बंदर ही खाते हैं, बंदरों का गोश्त ही खाते हैं, ठीक है। बैबून हो गए, हर किस्म के, हर नस्ल के बंदर की मत मारते हैं ये, ठीक है। तो वो कह रहा है कि भाई इनका मानना यह है कि बंदरों की गोश्त खाने से ना तो हमें बीमारियां लगती हैं, हमारा इम्यून सिस्टम अच्छा होता है, ठीक है। इस वजह से हम बंदर ही पकड़ते हैं, इन्हीं को ही खाते हैं और इन्हीं की जो